ये गाड़ी है फोर्ड फिगो। इसमें एक प्रॉब्लम आता है, सेंसर ख़राब हो जाता है। सेंसर ख़राब होने के बाद डायरेक्ट पर भी चालू नहीं होता है। इसके लिए एक जुगाड़ है, सेंसर के ऊपर से ये 2 वायर डायरेक्ट कर लेने के, बस सेंटर के आजू बाजू के वैसे ही रहने देने के। इसमें क्या होगा, आपका एसी चालू हो जाएगा, बटन पे ऑन ऑफ होगा। लेकिन एक इशू ये आता है, बर्फ़ जमता है। टेम्पररी आप कर सकते हो बस, परमानेंट इलाज नहीं है। परमानेंट के लिए आपको ये सेंसर डालना पड़ेगा। एक तो आप यहाँ से कट करके डायरेक्ट सेंसर डाल दीजिए, या फिर पूरा डैशबोर्ड खोल के कूलिंग कॉइल में लगा के लगाइए, दोनों भी चलता है।